आप सभी मित्रों को नमस्कार। हमारे YouTube चैनल जड़ी बूटी उपचार सिलवानी में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। जड़ी बूटी के संदर्भ में आज बात करते हैं पान की। जी हाँ, देखिए सभी लोग पान से परिचित हैं, फिर भी आप देखिए ये पान की बेल है, पान लता है। हिंदी में इसको नागर पान, नागर बेल आदि नामों से जानते हैं। संस्कृत में इसको नागवल्ली के नाम से जाना जाता है। देखिए पान का धार्मिक महत्व भी बहुत ही बड़ा है। जो आप देख रहे हैं ये पान है, ये देवी देवताओं के लिए भी उपयोग किया जाता है और औषधि उपयोग भी इसके बहुत हैं। इसके रस की भावना देकर जो है रसेंद्र चूड़ामणि रस तैयार किया जाता है। आइए अब इसके गुणों के बारे में जानते हैं। गुण लघु तीक्ष्ण विशद कटु तिक्त कषाय क्षार युक्त ऊष्णवीर है। यह कफवात शामक और पित्त वर्धक है। विशेष सावधानी, उष्ण पित्त प्रकोपक होने से रक्त पित्त, गर्भिणी स्त्री, बालक, नेत्र विकार, पित्त विकार वाले को पान नहीं खाना चाहिए। दुर्बल ज्वर रोगी को भी पान नुकसान करता है। आइए अब इसके उपयोग के बारे में जानते हैं कि इसको उपयोग किस तरीके से करना चाहिए। पान जैसा उगता है देवताओं के लिए, वैसे ही इसको उपयोग अर्पण किया जाता है। इसके नौक और डंठल को तोड़कर ही देवताओं को अर्पण करते हैं और हम आप लोग भी जब पान खाते हैं तो इसकी नौक और डंठल को तोड़कर ही उपयोग करना चाहिए, क्योंकि शास्त्रों में ऐसा कहा जाता है कि इसकी नौक को नहीं तोड़ने से बुद्धि दूषित होती है, बुद्धि बिगड़ जाती है, बुद्धि कमजोर करता है। अब उलट इसके दूसरे अपने को उल्टा पान खाना चाहिए। अगर जैसे मुंह में छाले हो जाते हैं तो इसको उल्टा करके, यानी कि जैसे देवताओं को अर्पण करते हैं उसी प्रकार से इसके ऊपर चूना कत्था लगाकर खाया जाए तो ये मुंह के छालों को ठीक करता है। दूसरा उपयोग जानते हैं। अगर बच्चों के छाती में कफ चिपट जाए और उनको खांसी चलती हो तो इसका एक बहुत अच्छा उपयोग है। नागरवेल के पान में अरंडी कैस्टर ऑयल का तेल लगाकर हल्का सा गर्म करके छाती पर बांधने से उनका कफ हट जाता है, खांसी में तुरंत आराम मिल जाता है। ये जो आप इसमें तंतु देख रहे हैं, नीचे जड़ें निकल रही हैं, इसी से इसको तोड़कर गांठ गांठ में जो तंतु निकल रहे हैं उनको तोड़कर और लगाते हैं तो ये पान घर में आसानी से लग भी जाता है। फिर मिलेंगे किसी अन्य वनस्पति के साथ। जब तक के लिए आप सभी मित्रों को जय हिंद, जय राय।